जब भी हाईवे पर ट्रकों या फिर ट्रालों के ब्रेक फेल होते हैं तो कई बड़ी दुर्घटनाएं सामने आती है। आज के वीडियो में भी ऐसा ही हादसा सामने आया। दरअसल एक चौराहा है जहां पर अच्छा खासा ट्रैफिक नजर आ रहा है। चारों तरफ से गाड़ियां आ रही हैं और जा रही है। इन लोगों को यह पता नहीं है कि कुछ देर में यहाँ कितनी बड़ी मुसीबत आने वाली है। दरअसल कुछ देर होती है और एक तेज रफ्तार ट्राला आता है और वो एक पिकअप को टक्कर मारता है। हालांकि वह बीच सड़क से साइड में आ जाता है और बाद में पलट जाता है। पता नहीं कितने लोग इस हादसे का शिकार हुए होंगे, लेकिन जिस हिसाब से ये ट्राला स्पीड में आ रहा था उससे लग रहा था कि संभवतः इसके ब्रेक फेल हो गए हों। कर कहने का तात्पर्य यह है कि आप किसी भी परिस्थिति में हैं, अगर मौत को आना है या फिर आपका घायल होना लिखा है तो वो हो ही जाएगा। कृपया अपना ख्याल रखें और आगे बढ़ें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Oh,